हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू टॉपिक टच। इस वीडियो में हम एक इंग्लिश स्टोरी पढ़ेंगे और इसका हिंदी अर्थ लगाएंगे। इसके जो सेंटेंसेस हैं उसमें जो टेंस यूज़ हुआ है हम वो टेंस भी देखेंगे और हर एक जो इंग्लिश का वर्ड है उसका हिंदी अर्थ सीखेंगे। तो देखिए, कहानी का नाम है द वियर्ड साउंड। वियर्ड साउंड यानी कि अजीब आवाज़। वियर्ड मीन्स अजीब, साउंड यानी कि आवाज़। तो कहानी काफ़ी मज़ेदार है, काफ़ी मज़ा आएगा आपको। बीरबल की कहानियाँ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती हैं। इस कहानी को हम पढ़ेंगे और इसका अर्थ लगाएंगे। वन डे बीरबल्स वाइफ was वर्किंग इन द किचन। वन डे एक दिन बीरबल्स वाइफ यानी कि बीरबल की पत्नी वॉज मिस थी। वर्किंग यानी कि काम कर रही। ये टेंस है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, उसमें आता रहा था, रही थी, रहे थे। तो देखिए, बीरबल की पत्नी काम कर रही थी। एक दिन बीरबल की पत्नी काम कर रही थी इन द किचन, किचन में, रसोई घर में। तो एक दिन बीरबल की पत्नी रसोई घर में काम कर रही थी। व्हेन सडनली शी हर्ड अ लाउड साउंड। व्हेन मीन्स जब, सडनली अचानक से, सी मीन्स उसने, हर्ड मीन्स सुना या सुनी, आ मीन्स एक, लाउड साउंड यानी कि तेज आवाज। तो जब अचानक से उसने एक तेज आवाज सुनी। बीरबल की पत्नी क्या कर रही थी? किचन में यानी कि रसोई घर में काम कर रही थी। तो क्या होता है, अचानक से लाउड साउंड आती है, तेज आवाज आती है। दैट सीम टू हैव कम फ्रॉम द बेडरूम। दैट मीन्स जो कि, सीम्ड मीन्स प्रतीत होना, टू हैव कम मतलब आना। तो सीम टू हैव कम मतलब आना प्रतीत हुई, मतलब जो लाउड नॉइज थी, तेज आवाज थी, वो आ रही थी, आना प्रतीत हुई। ऐसे लग रहा था कहाँ से आई है? फ्रॉम से द बेडरूम, बेडरूम से आई है। ऐसा लग रहा था कि वो जो आवाज है वो कहाँ से आई है? बेडरूम। बेडरूम को हिंदी में बोलते शयन कक्ष। शी वॉज टू बिजी टू लीव हर वर्क। सी मीन्स वह, वॉज मीन्स थी, टू मतलब बहुत, बिजी मतलब व्यस्त, टू लीव, लीव मतलब छोड़ना, हर वर्क अपना काम। वह अपना काम छोड़ने के लिए बहुत व्यस्त थी, या ये कह सकते हैं वह इतनी बिजी थी कि काम नहीं छोड़ सकती थी। तो टू और ये टू आ जाता है तो इसका अर्थ ये निकलता है कि इतनी व्यस्त थी कि, ठीक है ना। सी वॉज वह थी, टू बिजी टू लीव हर वर्क, इतनी व्यस्त थी कि अपना काम नहीं छोड़ सकती थी। एंड गो आउट बाहर जाना। टू फाइंड आउट मतलब जानना। ये जानने के लिए बाहर वो नहीं जा सकती थी। द कॉज, कॉज यानी कि कारण, ऑफ मीन्स का, दैट साउंड, दैट का यहाँ पर अर्थ होगा उस, दैट साउंड मतलब उस आवाज को। तो उस आवाज का कारण जानने के लिए बाहर नहीं जा सकती थी। क्यों नहीं जा सकती थी? क्योंकि वो काम में बिजी थी। इसके बाद आगे, However, she was worried. However, हालांकि, she means वह, was means थी, worried यानी कि चिंतित, हालांकि वह चिंतित थी। And और wanted to know what had caused that sound. And और wanted means चाहती थी, to know means जानना, what means क्या, had means had caused मतलब कारण होना। What had caused पूरे का अर्थ होगा क्या हुआ, और दैट साउंड मतलब वह आवाज। तो उस आवाज का क्या हुआ या उस आवाज का क्या कारण था। कॉज मीन्स कारण होना भी होता है। तो वो जानना चाहती थी, wanted to know जानना चाहती थी, what had caused that sound कि उस आवाज का क्या कारण था। ठीक है ना, वो ये जानना चाहती क्या कारण है कि वो आवाज आई। इसके बाद, सो शी डिसाइडेड टू आस्क हर हस्बैंड अबाउट इट। सो इसलिए, सी मीन्स उसने, डिसाइडेड मतलब तय किया, टू आस्क पूछना। ठीक है, ये भी पास्ट टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, तय किया। पास्ट जो टेंस होता है उसमें जब हम हिंदी अर्थ लगाते हैं तो आ ई ए का अर्थ आता है। जैसे सी डिसाइडेड, उसने तय किया। टू आस्क, टू लगा होता है तो नानी ने, जैसे
शी डिसाइडेड टू आस्क, उसने पूछने का तय किया, पूछने, आस्क मतलब पूछने, हर हस्बैंड अपने पति से, अबाउट मीन्स बारे में, इट मतलब इससे, इसके, ये इट किसके लिए आया है, वो जो आवाज है उसके लिए प्रोनाउन आया है, ये प्रोनाउन कहलाता है। अबाउट इट मतलब इसके बारे में, इसलिए उसने इसके बारे में अपने पति से पूछने का निर्णय लिया या तय किया। शी आस्क्ड बीरबल इन अ लाउड वॉइस, सी मीन्स उसने, आस्क्ड मीन्स पूछा, बीरबल बीरबल से, इन मीन्स में, अ लाउड वॉइस एक तेज आवाज में, उसने बीरबल से तेज आवाज में पूछा। तो देखिए वॉइस मीन्स भी आवाज होती है, और ये साउंड जो है, साउंड मीन्स भी आवाज होती है, जैसे हमें यहाँ पर दिख रहा है जी। तो दोनों का अर्थ आवाज होता है, लेकिन जो किसी चीज से निकलती है, ठीक है ना, जैसे वहां पर कुछ गिरा होगा तो उसकी आवाज आई तो वो साउंड है, लेकिन जो लोगों की हम लोगों की आवाज है, इसे वॉइस बोलते हैं। ठीक है ना, ये किसी वस्तु की आवाज है और ये व्यक्ति की आवाज है। तो वो एक तेज आवाज में पूछती है, व्हाट हैपेंड, इसका अर्थ होता है क्या हुआ, हैपेंड मतलब घटित होना, घटना, क्या घटना हुई। तो पूरे का अर्थ ये निकलता क्या हुआ, उसने पूछा क्या हुआ। आई हर्ड अ वेरी वियर्ड साउंड, वो कहती है कि आई मीन्स मैंने, हर्ड मीन्स सुनी, हियर मीन्स सुनना, से फर्स्ट फॉर्म होती है HEAR, इसकी जो सेकंड फॉर्म होती है उसमें डी जुड़ जाता है, केवल ED नहीं जुड़ता है, इसमें होता है डी। आई हर्ड मैंने सुनी, आ मीन्स एक, वेरी, वेरी मीन्स बहुत, वियर्ड मीन्स अजीब, साउंड यानी कि आवाज, मैंने एक बहुत अजीब आवाज सुनी। इसके बाद आगे, इज एवरीथिंग ओके, इज मीन्स क्या, वो उसने क्या पूछा। अब इज शुरू में होता है तो इसका क्या अर्थ निकलता है, इज एम आर, कोई भी क्रिया जिस शुरू में हो तो क्या अर्थ निकलता है। एवरीथिंग मतलब सब कुछ, ओके मतलब ठीक, क्या सब कुछ ठीक है। तो बीरबल क्या कहता है, बीरबल रिप्लाइड, बीरबल ने रिप्लाइड मतलब जवाब दिया, उत्तर दिया। तो बीरबल मीकली मतलब विनम्रता से, धीरे से। बीरबल क्या कहता है, यस यस, हाँ हाँ, एवरीथिंग इज ओके मतलब सब ठीक है। ओनली माई ड्रेस हैड फॉलन डाउन ऑन द ग्राउंड फ्रॉम द बेड, ओनली मतलब केवल, माई ड्रेस मेरी ड्रेस, मेरी पोशाक, हैड मीन्स चुकी, चुका, चुकी, चुके, इसका ही अर्थ आता है। फॉलन मतलब गिरना, फॉलन डाउन दोनों का अर्थ हो जाए, ये थर्ड फॉर्म है। तो फॉलन डाउन केवल मेरी जो ड्रेस है वो गिर चुकी है, गिर चुकी है, ऑन द ग्राउंड जमीन पर, फ्रॉम द बेड, बेड से, बिस्तर से, बिस्तर से केवल क्या गिरी है, मेरी ड्रेस गिरी है, मेरी पोशाक गिरी है। His wife was surprised on hearing this and further asked, अब देखिए क्या होता है, उसकी जो वाइफ है, हिज वाइफ उसकी पत्नी, वॉज मिस थी, सरप्राइज आश्चर्यचकित, उसकी पत्नी आश्चर्यचकित थी, ऑन हियरिंग सुनकर, दिस मीन्स यह सुनकर, देखिए ऑन हियरिंग, ऑन लगा हो और उसके बाद ये क्रिया की ING, तो कर या कर के अर्थ आता है, तो सुनकर, दिस मीन्स यह सुनकर उसकी पत्नी आश्चर्यचकित थी। एंड और फर्दर आस्ट, फर्दर मीन्स आगे, आस्ट मीन्स पूछा और आगे पूछा, आगे और क्या पूछते वो, व्हाट, ये जो है ये से आश्चर्य होता है, ये एक्सक्लेमेटरी साइन है। वो कहती है व्हाट, क्या, अब वो क्या कहती है आगे, हाउ कैन अ मेयर ड्रेस मेक सच अ लाउड साउंड विद इट्स फॉल, हाउ मीन्स कैसे, कैन मीन्स सकती है, मीन्स एक, मेयर ड्रेस केवल एक ड्रेस, एक पोशाक, मेक मीन्स करना या बनाना, सच मीन्स ऐसा, अ लाउड साउंड एक तेज आवाज, मतलब कैसे एक, केवल एक ड्रेस, केवल एक पोशाक इतनी तेज आवाज कैसे बना सकती है, ऐसे, सच मीन्स ऐसी, ऐसी तेज आवाज कैसे बना सकती है, विद इट्स फॉल, अपनी, फॉल मतलब गिरने के कारण, जब वो गिरेगी तो केवल एक ड्रेस ऐसी आवाज कैसे बनाएगी, ड्रेस से थोड़ी ना इतनी आवाज आएगी। बीरबल देन रिप्लाइड अपोलोजेटिकली, बीरबल ने देन मीन्स तब, रिप्लाइड उत्तर दिया, अपोलोजेटिकली यानी कि क्षमा मांगते हुए, माफी मांगते हुए। वो कहता है बीरबल आगे, एक्चुअली वास्तव में, आई वॉज देयर इनसाइड, आई मीन्स मैं, वॉज मीन्स था, देयर वहाँ, इनसाइड अंदर, मैं अंदर था, द ड्रेस, ड्रेस के अंदर था मैं, मतलब वो मजाक कर रहा है, ड्रेस पहने हुए था, वो गिरा फिर वो नीचे, इससे आवाज आई। बोथ बीरबल एंड हिज वाइफ,
बोथ दोनों बीरबल एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी हैड हार्टी लाफ। हैड हार्टी लाफ, हार्टी लाफ मतलब जोर से हंसे। आफ्टर दैट उसके बाद, तो दोनों बीरबल और उसकी पत्नी उसके बाद जोर से हंसे। तो इस तरीके से ये स्टोरी कंप्लीट होती है। आपको पसंद आई होगी स्टोरी। अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक कीजिए। इसी तरह की और स्टोरीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।